नमस्कार मित्रों, आज हम आपको खांसी के बारे में बताएंगे। खांसी की दवा बच्चों के लिए और बड़ों के लिए। ये आप देख सकते हैं आयुर्वेदिक दवा है और अंग्रेजी दवा है। ये आप देख सकते हैं, ये दवा का रंग लाल है। ये ज़ेरोकॉफ FLS कफ सिरप दवा है और ये आप देख सकते हैं डाबर हनीटस अडुलसा कफ सिरप है। इसकी शीशी जो है कांच की शीशी है और ये आयुर्वेदिक दवा है हनी मिस्ट कंपनी की। 80 रुपये तक की ये भी मिल जाएगी। और एक है कफ कल्प आयुर्वेदिक दवा है, तो ये भी 20 रुपये के अंदर ही आपको मिल जाएगी। आपको बताना चाहेंगे कि 4 दवाएं हैं, सभी नंबर 1 दवा है। इसमें से अडुलसा जब पिएंगे तो इसमें मिठी है, गले को ये ठंडा करते हुए अंदर जाएगी। और ये सब दवाएं हैं, आयुर्वेदिक दवा है। आयुर्वेदिक दवा पीने से कोई नुकसान नहीं होता। हम आपको सभी के डब्बे दिखा दे रहे हैं, देख सकते हैं। अक्सर आप जो है डॉक्टर की सलाह पर दवा लें और डॉक्टर की अस्पताल से ही दवा लें, क्योंकि वहाँ ओरिजिनल दवा आपको मिल सकती है। क्योंकि बहुत सी कंपनी की डुप्लीकेट दवाएं आती हैं। मतलब कहने का मतलब ये है कि रहता है मानी जानी कंपनी का रैपर, उसके अंदर दवा डुप्लीकेट रहती है, तो जिससे बच्चे पी के बीमार हो जाते हैं। वही हाल फिलहाल में अफ्रीका और भारत में बच्चे बहुत से मर गए। तो इसलिए आप दवा जो है किसी अच्छी मेडिकल से पूछ कर ही लें। और क्योंकि हर एक कंपनी की दवा जो है फ़ायदा नहीं करती। कफ सिरप तो बहुत से आते हैं मगर फ़ायदा नहीं करते, मगर ये सब जो दवाएं हैं बहुत अच्छे से फ़ायदा करते हैं। वीडियो बहुत ज़्यादा बड़ा हो जाएगा, इसलिए बहुत इसके बारे में जानकारी नहीं देंगे। यह दवा देख रहे हैं कल्प जो है सूखी खांसी, एलर्जी, जन्य खांसी, श्वसनी शोथ और सीने में बलगम की परेशानी आदि में उपयोगी है। इसमें पिपली, गुलबन, फफसा, मुलेठी, तुलसी, छोटी कटेरी आदि बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं इसमें। ये आप देख सकते हैं रैपर। ये 4 दवाएं हैं, इनमें से सभी नंबर 1 की है। ये कांच की शीशी है, बाकी सब प्लास्टिक में है। ये अंग्रेजी दवा है जो कि इस कंपनी के ज़ेरोकॉफ करके है LS। ये भी अच्छी दवा है और इन दवाओं को देखकर आप खरीदें। सब अच्छी दवा हैं। हमारे चैनल को, हमारे फेसबुक पेज को फॉलो करें, लाइक करें, शेयर करें। यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर करें। वीडियो को देखने के लिए बेल आइकन की घंटी दबा दें। धन्यवाद।